रील बन रही। ला दिखाइए भैया, देखिए कितने ब्यूटीफुल लग रही मैं। ये तो पक्का वायरल होगी, मैं भी सफेंसर बन जाऊंगी। ए भैया तू खींच दे मेरी रील, और भैया हमारे लौंडे को ले ले रील में। ले रे बिल्टू देखिए। मम्मी ने चुपचाप होकर कैमरा में को देख ले। मम्मी ने ये क्या मौत खा रही तुझा, इधर को कर ले मुंह। तू और तेरे बाप ने तो मेरे सारे ड्रीम खत्म करा दिए हैं। ला देखू भैया कैसे बन गई रील। बढ़िया बन गई चाची। ये रुकिए, नीचे कैसा गीला लग रहा। ये तूने हक दिया क्या? मम्मी पोटी आ रही। बताइए करन देंगे कुछ भी। और